Hello students, let's see the question. The heart sound dup is produced when. So heart का जो sound होता है dup वो कब produce होता है? पहला जब mitral valve close हो जाए, दूसरा जब semilunar valves at the base of aorta get closed, tricuspid valve is opened, mitral valve is open. अब देखो हार्ट की जो साउंड्स होते हैं ना, चाहे वो लब हो चाहे वो डब हो, तो आवाज हो रही है तो ये क्लोजर ऑफ द वॉल्स पे ही आवाज होगा। जब वॉल्व्स ओपन होंगे तब आवाज नहीं होगा, तो दैट इज फॉर श्योर। सो आपके ए और बी ऑप्शंस में ही दिया है कि वॉल्व्स क्लोज हो रही हैं, सी डी में दिया है कि वॉल्व्स ओपन हो रही है, तो ओपन होने में आवाज थोड़ी ना होगी। जब दरवाजा बंद होता है तब आवाज होता है, दरवाजा खुलता है तो आवाज थोड़ी ना होता है। मतलब हो सकता है लेकिन वो कू वाला दैट इज डिफरेंट। वी आर टॉकिंग हियर अबाउट बिकॉज ऑफ द शटिंग ऑफ द वॉल्स देयर विल बी अ साउंड। नाउ द थिंग इज डब क्या होता है, तो जो फर्स्ट साउंड होता है लब वाला साउंड, ये प्रोड्यूस होता है जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स क्लोज होती हैं, यानी कि जो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में रहती हैं। और जो दूसरा साउंड है यानी कि डब, ये साउंड प्रोड्यूस होता है जब सेमील्यूनर वॉल्स क्लोज होती हैं। ओके, सो लेट्स सी हियर। तो माइट्रल वॉल्व, पहला ऑप्शन दिया माइट्रल वॉल्व इज क्लोज, तो माइट्रल वॉल्व है कहां पर? ये है हमारा माइट्रल वॉल्व। दैट मीन्स प्रेजेंट बिटवीन द left atrium and the left ventricle, and this is also a bicuspid valve. So जब ये बंद हो रहा है ना तब लब आवाज आएगी, डब नहीं। तो पहला ऑप्शन हो गया गलत। और दूसरा ऑप्शन दिया है सेमिलूनर वॉल्स एट द बेस ऑफ अयोटा कॉस क्लोजेस, राइट? सो दैट्स राइट, सेमिलूनर वॉल्स आपके अयोटा और पल्मोनरी आर्टरी में होते हैं और वो जब क्लोज होते हैं तो डब आवाज होती है। तो बी ऑप्शन ही सही जवाब होगा यहाँ पर। बेस्ट ऑफ लक।